हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ। मेरे पास है टीवीएस रेडियन। तो चलिए इसमें कड़ की आवाज़ कैसे आती है वो मैं दिखाने वाला हूँ। चलिए इसको देख लेते हैं। इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके लाइक कर दें। चलिए फ्रेंड्स दिखाते हैं। इसमें मोबिल भी है, सब चीज़ है। फिर भी इसका इंजन सीज हो गया, या तो इसका ऑयल पंप खराब है या इसमें मोबिल था ही नहीं। सीज होने के बाद मोबिल डाला गया है। चाबी लगा के ऑन कर लेते हैं और इसका साउंड सुनाते हैं आपको। चलिए फ्रेंड्स, मारते हैं, उसके बाद देखते हैं आपको साउंड कैसी आवाज़ आती है। कड़ की आवाज़ आती है, देख सकते हैं कड़ की आवाज़ आती है। प्लग खोल के दिखा देते हैं आपको, जिससे किक मारने में आसानी होगी। देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्लग खोल लिया है हमने। किक मार के देखते हैं, इसमें कड़ की आवाज़ आएगी। ऐसा लगता है इसका हेड में कुछ टूट गया है या फिर क्लच के अंदर कुछ टूटा गया है। क्लच कवर के अंदर कुछ टूटा गया है। टाइपिट खोल के देख लेते हैं, उसका टाइपिट तो नहीं खराब हो गया है। कभी कदार होता है जो टाइपिट टूट जाता है। 24 नंबर स्पेनर लगा के, रिंच लगा के इसको खोल लेंगे कवर को। टाइपिट भी 1 नंबर है, टाइपिट में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। किक मार के देखिए। टाइमिंग चेन कवर खोल लेंगे। हेड का 8 नंबर पीस है। टाइमिंग चेन का भी सब ठीक है। कभी होता है चेन शाफ्ट का बेयरिंग अगर खराब हो गया तो इसकी वजह से भी आवाज़ आने लगती है। ये भी ठीक है। टाइमिंग चेन भी टाइट है।
नोजल में ढीला हो गया डार्लिंग। आए अबे टाइट करो। वीडियो बना रहा है। गोरी बनवाजी के वीडियो बनवाई तोरा की बुझाई नोजल में ढीला हो गई ना टाइट कर दियो अच्छा से।